इंडिया के टेम्पल एलिफेंट्स को जल्दी मिल सकता है एक वर्ल्ड क्लास ट्रीटमेंट और इस चेंज के सेंटर में है वंतारा। केरला के गुरुवायूर में वंतारा की टीम पुनातुरकोट्टा एलिफेंट कैंप विजिट करने पहुंची, एक स्ट्रॉन्ग इनिशिएटिव को इवैल्यूएट करने के लिए। यहाँ प्लान तो हो रहा था एक मल्टी स्पेशलिटी वेटनरी हॉस्पिटल का, जहाँ एलिफेंट्स और कैटल दोनों का एडवांस ट्रीटमेंट हो सके। इस विजन के पीछे है अनंत अंबानी, जो कि वंतारा को रेस्क्यू से आगे लेकर लॉन्ग टर्म केयर तक एक्सपैंड कर रहे हैं। फोकस क्लियर है, इंडिया में एनिमल वेलफेयर स्टैंडर्ड्स को अपग्रेड करना। अगर ये इम्प्लीमेंट होता है तो गुरुवायूर एक स्ट्रॉन्ग बेंचमार्क बन सकता है।